हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे? आशा करता हूं कि आप सब ठीक ही होंगे। मेरा नाम है गुलफराज आलम और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल केजीएन मेडिसिन टीच। चलिए आज हम लोग नेबुलाइजर मशीन के बारे में जानते हैं। नेबुलाइजर मशीन का कार्य क्या है, किन किन पेशेंटों में इनका उपयोग किया जाता है, साथ ही कौन सी दवा डालकर पेशेंट को इनहेल कराया जाता है जिससे पेशेंट को तुरंत आराम महसूस होता है। चलिए हम लोग पहले जानते हैं कि नेबुलाइजर मशीन का कार्य क्या है। नेबुलाइजर मशीन का कार्य है कि लिक्विड को वाष्प में बदलना, यानी वाष्प के द्वारा लिक्विड को फेफड़ों तक पहुंचाना। इन पेशेंटों में इनका उपयोग किया जाता है। नेबुलाइजर मशीन का उपयोग COPD, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, अस्थमा, निमोनिया जैसे बीमारियों को ठीक करने में इनका उपयोग किया जाता है। ये सब बीमारियों में पेशेंट के लंग्स तथा श्वास नली में खिंचाव आ जाता है, जिसके कारण पेशेंट को सांस लेने में काफ़ी दिक्कत होती है। या फिर किसी बच्चे या बड़े में निमोनिया हो गया हो, जिसके कारण म्यूकस चेस्ट एंड श्वास नली में जम जाता है, जिसके कारण चेस्ट से क्रेपिटेशन, विजिंग या सीटी जैसे आवाज़ सुनाई देती है। इसमें भी पेशेंट को सांस लेने में काफ़ी दिक्कत होती है। चलिए हम लोग अब बात करते हैं कि कौन सी मेडिसिन इसमें डालकर इनहेल कराया जाता है पेशेंट को। तो इस मेडिसिन की बात करें तो इसमें एस्थालिन रेस्पुल नाम की दवा डाली जाती है, जिसका कॉम्पोजिशन साल्बुटामोल होता है। एस्थालिन रेस्पुल एक ब्रोंकोडायलिटिक क्लास की दवा है जो श्वास नली तथा लंग्स में मसल्स को फैलाकर रिलैक्स करके श्वास संबंधित कठिनाइयों को ठीक करने में इनका उपयोग किया जाता है। COPD एक सीवियर कैटेगरी की बीमारी है। एस्थालिन रेस्पुल के साथ बुडीकॉट या अन्य कई स्टेरॉइड मिक्स करके पेशेंट को इनहेल कराया जाता है। एस्थालिन रेस्पुल को नेबुलाइजर मशीन में भाप के द्वारा पेशेंट को अंदर तक इनहेल कराया जाता है, जिससे ब्रोंको डायलेट करके म्यूकस को बाहर निकालने में सहायता करता है और पेशेंट को आराम महसूस होता है। डोज की बात करें तो जिनकी उम्र 12 साल से अधिक है 2.5 ml का पूरा एम्पूल दिन में 2 बार दिया जाता है, और बच्चे में जिनकी उम्र 6 साल से लेकर 12 साल तक है उनको 0.60 ml से लेकर 1.25 ml का दिन में 2 बार दिया जाता है। साइड इफेक्ट की बात करें तो इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हैं, जैसे व्यक्ति या बच्चे में इनहेल करने के बाद हार्ट रेट का बढ़ जाना, गले में इरिटेशन जैसा लगना, साथ ही बदन दर्द या फिर थकान महसूस होना। ये सब कुछ साइड इफेक्ट हैं जो कि सब पेशेंट में देखने को नहीं मिलते हैं।